हेलो गाइस, क्या हाल है आप सब के? आई होप आप सब अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे, बढ़िया होंगे। आज का न्यू ब्लॉग अपना हेयर कट से स्टार्ट होता है। ये भाई है अपना छोटा, इसका हेयर कट करेंगे और आपको दिखाएंगे। बने रहिए ब्लॉग में, मिलते हैं। Don't rise the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up. Today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. ये भाई हमारे पास बहुत दूर से चल के आए हैं स्पेशल हेयर कट करवाने के लिए। ये हमने हेयर कट किया है भाई का, पीछे से बी शेप, दो साइड में लाइन कट, साइड फेड किया। देखो आप, मस्त लग रहा है, पीछे से कमेंट में बताना। और भाई की दाढ़ी भी ऊपर से हल्की नीचे से बारीक की है, काफ़ी लुक अच्छा आ रहा है, ठीक है। बाकी आप लोग बताना ये मेरा हेयर कट कैसा लगा आपको। आई होप आप सबको अच्छा ही लगेगा, बहुत मेहनत की है, मस्त वाले कट डाले हैं, आप देख सकते हो, चेक कर सकते हो। Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your... ਉਹ ਇੱਕ ਤੇਰੇ ਜਾਣ ਵਾਜੋਂ ਔਖਾ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਦਿਲ ਦਾ, ਖੋਲੇ ਮੁੰਡਾ ਬੋਤਲਾਂ ਤੇ ਪੈਗ ਨਹੀਂ ਉਹ ਗਿਣਦਾ ਹੈ, ਪੈਗ ਨਹੀਂ ਉਹ ਗਿਣਦਾ। ਉਹ ਯਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕਦੇ ਗੱਲ ਤੇਰੀ ਚੱਲਦੀ, ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਲਾਰਾ ਫਿਰੇ ਉਂਗਲਾਂ ਤੇ ਗਿਣਦਾ ਹੈ, ਉਂਗਲਾਂ ਤੇ ਗਿਣਦਾ ਹੈ। ਤੇਰੀ ਹੋਰਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਚ ਪੈਂਦੀ ਜੋ ਸਟੋਰੀ, ਹੋਰਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਚ ਪੈਂਦੀ ਜੋ ਸਨੈਪੇ, ਉਹੀ ਕਰਦੀ ਆ ਮੱਠਾ ਮੱਠਾ ਤੰਗ ਨੀ, ਰਾਤ ਥੋੜੀ ਔਖੀ ਲੰਘਦੀ।
ਦਿਨ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਪੀ ਭੁੱਖੇ ਭੰਗ ਨੀ ਰਾਤ ਥੋੜੀ ਔਖੀ ਲੰਘਦੀ ਚੁੰਨੀਆਂ ਹੁਣ ਕਰੀ ਵੀਰੇ ਬਾਲ ਜੇ ਤੂੰ ਰੰਗ ਨੀ ਰਾਤ ਥੋੜੀ ਔਖੀ ਲੰਘਦੀ ਦਿਨ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਪੀ ਭੁੱਖੇ ਭੰਗ ਨੀ ਰਾਤ ਥੋੜੀ ਔਖੀ ਲੰਘਦੀ ਰਾਤ ਦੇ ਔਖੀ ਲੰਘਦੀ ਆ ਦਿਨ ਤਾਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦਾ ਕਰ ਲੈਣਾ ਸਿਸਟਮ ਕਿਉਂ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ ਵਧੀਆ ਵਾਹ ਵਾਹ ਨੀ ਕਰੀ ਤਾੜੀਆਂ ਨੀ ਮਾਰੀਆਂ ਮਾਰਫਤ ਤਾੜੀਆਂ ਹੋਰ Yeah, I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work. तो मैं ये कह रहा था कि मैंने यार बिग बॉस देखा अपने कटारिया भाई लवकेश भाई बाहर आ गए हैं घर वालों के राय की आइडिया की वजह से घर वालों को पता था कि लवकेश स्ट्रांग है जीत सकता है वो ट्रॉफी के लायक है तो सालों ने साईं उनकी दूसरों की साइड था उन्होंने क्यों उसका नाम लेना था लवकेश की तरफ बंदे कम थे साला देख के ना एपिसोड बिग बॉस सच्ची मन खराब है इस बात पे यार जितने भी मान लो आप स्ट्रांग जिनको लगता था भी हाँ ये बंदा ये जीतेगा अदनान जीत सकता है इसके पास इतनी ऑडियंस है और विशाल के पास इतनी ऑडियंस है ठीक है सना सुल्तान के पास इतनी ऑडियंस थी ठीक है जो भी तगड़े तगड़े थे जिनको लगता था ये लगते थे भी जी हाँ ये तो टॉप 5 में होंगे होंगे ठीक है उन सबको निकाल दिया अरमान था वो भी जीत सकता था बैंड की मुझे बंदा अच्छा नहीं लगता ठीक है लवकेश निकाल दिया यार शिवानी थी कितनी स्ट्रांग थी वो निकाल दिया कमाल है यार कोई ऑडियंस की वोट होती है चलो उस हिसाब से ज़्यादा इलेक्शन करते थे कोई बात नहीं है ये क्या है यार भी घर में पूछो हाँ जी ज़्यादा बंदे हो ज़्यादा मान लो भी नॉमिनेट होते ठीक है तो बात अलग है लास्ट हफ्ते में आगे आपको कौन अच्छा नहीं लगता घर में रहने के लिए तो बताइए घर वालों ऐसे थोड़ी होता है यार ठीक है शो बनाया है शो को यार ठीक है यार ये कोई गेम प्लान थोड़ी है यार भी तगड़ोगा ये भी गेम है तो गेम के हिसाब से उसको शो को बनाओ ना जो डिजर्विंग है जो हाँ है वो जीतने चाहिए ना जिनकी कोई ऑडियंस नहीं है जिनको कोई पूछ नहीं रहा जो मरे पड़े हैं दबे पड़े हैं वो लोग अपने शो में रख लिए हैं इस बार जो भी घर वाले थे ना थे तो साले चूतिए पहले दिन से जिसको नॉमिनेट किया आखिरी तक उसी को बस जिसके पीछे लग गए उसी के पीछे लग गए ठीक है नहीं जी शिवानी अच्छी नहीं लगती अरे भाई कोई और भी होगा घर में ठीक है किसी और का भी तो नाम ले लो जिसको देखो सड़न भी होता मुझे लवकेश अच्छा नहीं लगता मुझे लवकेश अच्छा नहीं लगता अरे बहन चो कोई और भी नाम होगा ठीक है किसी के पिछवाड़े में घुसी जा रहे हो आप लोग घुसी जा रहे हो ऐसे थोड़ी होता है यार गेम है गेम के हिसाब से जो दुश्मन पहले दिन बन गया वो आखिरी तक दुश्मन ही दुश्मन है उनका बहन चो कोई किसी के बारे में आइडिया चेंज नहीं हो रहा किसी के बारे में कोई ओपिनियन चेंज नहीं हो रहा ऐसे थोड़ी होता है यार मैं तो जो भी जितने भी लोग होते जितनी भी ऑडियंस ने देखी सब यही बोल रहे हैं भी बिग बॉस तो एक नंबर का यार चुतिया पाया यार क्या है इसीलिए लोग इन रियलिटी शो को गाली देते हैं तभी लोग इन लोग शो को देख के कुछ नहीं है
क्योंकि ये लोग साले करते तो अपनी मन की मन मर्जी है, ठीक है। नेजी है उनको, उसको कौन पूछ रहा था आजकल? रणवीर है उसको कौन पूछ रहा था आजकल? हैं, साई के इतना मैं तो साले को जानता भी नहीं हूँ, ठीक है। कृतिका है क्या है यार, सना मकबूल है क्या है यार, मैं जो भी तगड़े थे, जो माड़ा सा लग रहा था भी हाँ अभी दिल से खेल रहे हैं, वो लोग तो है ही नहीं। वो लोग तो कब से कब के घर से बाहर निकाल दिए। टॉप फाइव आपको देख के लगता है भी यार हाँ ये टॉप फाइव के लायक है? एक नंबर का कूड़ा करकट कचरा घर में रह गया है यार। अब तो चलो मुझे तो किसी को वोट करना नहीं है, जो भी जीते अपनी माँ चुदाए, अपने को तो क्या कोई लेना देना नहीं है। अब तो हो सकता है इसके बाद में बिग बॉस भी ना देखें यार, क्योंकि ये बिग बॉस का हो रहा है दिमाग खराब, ये करने लग गया चुतियापा, ठीक है। ये कोई है नहीं अब शो में, कोई जान बान नहीं है, क्योंकि मुझे नहीं लगता अभी यूट्यूबर भी आएंगे अब आगे से। यूट्यूबरों को पता लग गया अभी, पहले अनुराग को ऐसे निकाल दिया, अब ये लवकेश को ऐसे निकाल दिया, अभी जो भी तगड़े हैं जिनको लगता है भी हाँ ये टॉप फाइव में टॉप थ्री में विनर हो सकते हैं, उन सबको बाहर निकालते जा रहे हैं, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता अभी इसके बाद कोई हिम्मत करेगा जाने की। मैं तो मुझे कभी आया कभी ज़िंदगी में इस लायक बना तो मैं तो नहीं जाने वाला भाई यार ऐसे थोड़ी होता है यार। हाँ चाहे तो वोटिंग की वोटिंग है तो वोटिंग के हिसाब से चलो ठीक है, अरमान मलिक का मानते हैं भी लोगों ने वोट किया, वो निकला डिजर्विंग हो गया, चलो कोई बात नहीं यार। लवकेश का तो जो है स्ट्रॉन्ग कंटेंडेंट है, सबको पता है भी हाँ ठीक है। किसी ने बहन चो सही चेतन का तो नाम लिया नहीं। अच्छा सना मकबूल बार वाला है तो इसका मतलब वो सेफ हो गई यार, कमाल की बात है यार। कुछ भी अपने मन से कुछ भी क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, किसी को भी कुछ कर रहे हैं नहीं। लवकेश को कैसे बोल दिया था जब वो बार वाला था, अभी आप लोग घर से बाहर होते हो, हैं? उसको तो बिना मतलब की बोल दिया बिग बॉस ने भी, आप घर से बाहर हो रहे हो, आपको वोट करवाएंगे, ये करवाएंगे। अरे वो जब उसके लिए वोटिंग हो सकती है तो सना मकबूल के लिए क्या क्यों नहीं हो सकती? सना मकबूल को भी सीधे सीधे नॉमिनेट करने का ऑफर देते ना भी, आप सना मकबूल को भी बोल सकते हो, हैं? कमाल की बात है। पहली चार बंदों को तो वो हुआ है उसमें भी ठीक है, एक का तो चलो वोटिंग हो गया, सना मकबूल और वो बच गए, साई केतन उनकी दूसरी साइड था, उसके वोट ज़्यादा थे, उसको तो किसी ने करना ही नहीं था। वैसे भी चलो उसने तो कुछ किया ही नहीं है, ना किसी को बुरा बोला ना अच्छा, उसका तो किसी ने नाम क्या ही लेना है यार, उसका तो कोई था ही नहीं। जैसे पिछले उसमें तहलका था, अनुराग था और अपना बैंगन था, वो लोगों ने क्या किया, कमरे में पड़े रहते थे, ऐसी ये साई केतन वगैरह है, ठीक है, मज़ा नहीं आया है नहीं। मुझे पता है आप लोग भी दुखी होंगे जो भी देख रहे हैं मुझे, पर है नहीं बात यार, बेकार है। चलो जो भगवान की इच्छा, वो हार के भी जीती है, हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। सारी दुनिया को पता है भी लवकेश असली विनर था, उन सब में था, उनकी इतनी औकात नहीं थी सबकी भी, वो उसको वोटिंग में हरा देते। बिग बॉस ने ये गेम खेला भी हाँ, पता था बिग बॉस को भी इसको कैसे निकालना है। चलो जो हुआ ठीक है, पर बिग बॉस देखने का मन तो नहीं करता, जियो सिनेमा आदि लोग डिलीट मार देंगे। मारना भी चाहिए यार, तो गेम है यार, तो चुतिया पाएगा लोग अच्छी, इसीलिए लोग गालियां देते हैं। मैं भी अब गालियों वाली ही हूँ, चुतियापा करते हैं लोग इसमें, बिल्कुल फुद्दू गेम है यार, बेकार है।